ध्यान रखें, DDMA कंट्रोल रूम 1077 पर कॉल कर सकते हैं। गलियों में नाव चलने लगी है और लोग अपना सामान सुरक्षित जगह ले जाने लगे हैं। इस वक्त मैं हूँ यमुना बाजार इलाके में और यहाँ पर आप देखिए तमाम जो जितने भी घर हैं यहाँ पर घरों के अंदर पानी आ चुका है और यहाँ पर DDMA के तरफ से अनाउंसमेंट किया जा रहा है, मुनादी की जा रही है और जो भी लोग अपने अपने घरों में हैं उन्हें सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने का काम किया जा रहा है। लगभग 14,000 लोग यहाँ पर हैं जिन्हें सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है प्रशासन के द्वारा। ISBT के पास बना वासुदेव घाट भी पूरी तरह से यमुना के पानी के आगोश में समा चुका है, जिससे यहाँ होने वाली यमुना आरती बंद करनी पड़ गई है। इस वक्त मैं ISBT के नजदीक वासुदेव घाट पर मौजूद हूं, जहां सामने आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से यमुना के लगातार बढ़ते जलस्तर की वजह से पूरा वासुदेव घाट जलमग्न हो चुका है। आप सामने तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से ये जो वासुदेव घाट की तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं और आम दिनों में जो है यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, 50 रुपये टिकट है, यमुना की आरती होती है। तो पिछले कुछ समय में एक बड़ा टूरिस्ट प्लेस बन चुका है वासुदेव घाट, लेकिन आप देख सकते हैं कि बढ़ते जलस्तर की वजह से ये पूरा वासुदेव घाट जलमग्न हो चुका है। यमुना के तल्ख होते मिजाज को देखते हुए दिल्ली के लोहा पुल पर ट्रैफिक आज से बंद कर दिया गया है। ये कदम एहतियात बरतते हुए उठाया गया है। दिल्ली में यमुना पूरे उफान पर है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लोहे वाले पुल के पास। मेरे कैमरा पर्सन आपको दिखा सकते हैं कि आखिरकार जो लोहे वाला पुल है इस पर जो ट्रैफिक की आवाजाही है उसको बंद किया गया है। वहीं इसी के साथ प्रशासन लगातार अलर्ट है। यमुना के पुल के नीचे से बह रही जो यमुना है वो पूरे तरीके से उफान पर है और आप बहाव देख करके अंदाजा लगा सकते हैं कि आखिरकार किस कदर जो पानी का बहाव है वो कितना ज्यादा है और इस वक्त जो यमुना है वो खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। आज की रात दिल्ली पर बहुत भारी है। हथनीकुंड बैराज का लाखों क्यूसेक पानी दिल्ली में एंट्री करने वाला है, जिससे यमुना के तेवर और भी ज्यादा उग्र हो सकते हैं। दिल्ली में प्रशासन ने जो पुराना लोहे का पुल है उसे भी बंद कर दिया है और निचले इलाके हैं वो पूरे बाढ़ की चपेट में आने वाले हैं और इसलिए एहतियातन एक एडवाइजरी भी जारी की गई है और लोगों को यमुना से दूर रहने की हिदायत दी गई है। इस बार इतनी रिकॉर्ड तोड़ बारिश हो रही है कि हर कोई कह रहा है कि अब बस करो इंद्रदेव। पहाड़ पर प्रलय देखा, अब दिल्ली को यमुना डरा रही है। भारी बारिश और हथनीकुंड बैराज से आ रहा लाखों क्यूसेक पानी उसके तेवर और तल्ख कर रहा है। यमुना अब अपनी हदें लांघकर दिल्ली वालों के घर में घुस रही है। 5 रिपोर्टर्स की जुबानी देखिए दिल्ली में बाढ़ की कहानी।